अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम लेक्चर नंबर 9 इंशाल्लाह स्टडी करेंगे। तो मैं आपके सामने सबसे पहले दुआ पढ़े मेरे साथ, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। اچھا آج ہم ملٹیپلیکیشن کا کچھ پورشن رہتا تھا وہ پڑھیں گے، اور کچھ انٹروڈکشن انشاءاللہ ڈٹرمیننٹ کی مقتا بھی ہم آج کریں گے۔ تو کوسچن نمبر 5 سے ہم پروسیڈ کریں گے۔ یہ تین میٹریسز ہمارے سامنے لکھے گئے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ ویریفائی کریں، چار اس کے پارٹ سے کوئی سے میں نے دو لکھ لیے۔ تو دیکھیے یہ ہم ٹو کو پہلے کنسیڈر کر لیتے ہیں، تو یہ لکھا ہوا ہے اے انٹو بی انٹو سی، تو یہ پہلے بی اور سی کو ملٹیپلائی کریں گے بریکٹ کو، پھر اس کی جو آنسر آئے گا اس کو اے کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے۔ اسی طرح اے اور بی کو ملٹیپلائی کریں گے پھر سی کو۔ تو پہلے ہم دیکھتے ہیں، اب دیکھیے میں نے لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ ہمیں کالم ڈالا ہے کہ اس کو حل کرنے لگے ہیں، ایکول نہیں، کیوں؟ کیونکہ میں بی اور سی کو صرف پہلے کر رہا ہوں۔ تو ملٹیپلائی کریں 1 × 2 تو آنسر آئے گا 2 پلس 2 × 1 تو آنسر کیا آئے گا 2۔ اب میں ملٹیپلیکیشن کے نا ڈیٹیل نہیں لکھوں گا، پھر فور وہ آپ جب کریں گے تو انشاءاللہ آپ لکھیں گے، کیونکہ ہم اس سے پہلے ملٹیپلیکیشن کو ڈیٹیل سے ڈسکس کر چکے ہیں۔ اب 1 × 1 پلس 2 × 3 تو کیا آئے گا 6، مائنس 3 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں تو 6، مائنس 1 کو 5 سے کریں تو مائنس کا 5، مائنس 3 کو 1 سے کریں تو مائنس 3، مائنس 5 کو 3 سے کریں تو مائنس کا 15۔ تو 2 + 2 = 4، 1 + 6 = 7، مائنس 6 مائنس 5 تو مائنس 11، یہ آ جائے گا مائنس کا 18۔ تو یہ آ گیا بی اینڈ سی۔ اب اس ہم نے کہا اے انٹو بی انٹو سی، تو اب یہ ہوگا لیفٹ ہینڈ سائڈ ایگزیکٹ جس کے اکول ہوگی اے انٹو بی سی۔ پہلے ہم لکھیں اے، تو اب بی سی لکھیں گے، اس کے بعد ٹھیک ہے تو اب اس کو ملٹیپلائی کریں، مائنس 1 × 4 مائنس 4، 3 × -11 تو مائنس 33، مائنس 1 × 7 مائنس 7، 3 × -18 تو آ جائے گا مائنس 54، 2 × 4 تو 8 آ جائے گا، یہ 0، 2 × 7 8 14، تو یہ آپ کے پاس آ جائے گا 0۔ تو اب اس کو دونوں کو حل کریں تو آ جائے گا مائنس 37، یہ حل کریں گے تو آ جائے گا آپ کے پاس مائنس 61، یہ آ جائے گا 8، تو یہ آ جائے گا 14، یہ آپ کے پاس لیفٹ ہینڈ سائڈ آ جائے گی۔ اب اسی طرح رائٹ ہینڈ سائڈ دیکھیں، پہلے آپ اے بی کو ملٹیپلائی کریں، اے پھر بی لکھیں، اب اس کو ملٹیپلائی کریں، مائنس 1 مائنس 1 مائنس 9 مائنس 2 اینڈ مائنس 15، 2 × 1 = 2 پلس 0 4 پلس 0 مائنس 10 مائنس 17 2 اینڈ 4۔ اب رائٹ ہینڈ سائڈ ایگزیکٹ پر بھی ہے ہمارے پاس اے انٹو بی انٹو سی، تو آپ کے پاس اے ہی آنسر دیا ہے،
biraz şiirini two one one three मल्टीप्लाई करें माइनस टेन को टू के साथ तो माइनस ट्वेंटी माइनस सेवनटीन को वन के साथ तो माइनस सेवनटीन माइनस टेन को वन के साथ तो माइनस टेन माइनस सेवनटीन को थ्री के साथ तो माइनस फिफ्टी वन फोर फोर इंटू वन तो आ जाएगा फोर टू इंटू वन तो आ जाएगा टू थ्री इंटू फोर आ जाएगा थ्री अब इनको हल कर लिया आप ये आ जाएगा माइनस थर्टी सेवन ये आ जाएगा माइनस सिक्सटी वन ये आ जाएगा एट और ये आ जाएगा फोर्टीन अब देखिए एग्जैक्टली जैसा और जैसी लेफ्ट हैंड साइड है एग्जैक्टली वैसी राइट हैंड साइड है हम लास्ट में लिखते हैं हैंड्स टू दैट लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड और ये एक बच्चों को आप याद रखनी है जो अपने ये लिखते हैं ना तो उसके लेफ्ट और राइट हैंड पर प्रूफ करने के लिए तो हमने क्या सोच किया है जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट है वो लिखनी होती है तो लेफ्ट हैंड साइड पहले इसके नीचे लिखिए ए इनटू बी सी इज इक्वल टू ए बी इनटू सी तो हमने एग्जैक्ट लिख दिए तो हमारे पास देखिए ये वाला क्वेश्चन दिया हो गया प्रूफ हो गया जिसमें हमने क्या किया है कि पहले लेफ्ट हैंड साइड को हल किया फिर राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में भी हमने इसको पहले हमने जो ब्रैकेट को हल करना था फिर जो ब्रैकेट का आंसर आना था उसको दूसरे के साथ हमने मल्टीप्लाई करना था देखिए अब ये ड्रैग भी हो सकता है ऐसे लिख दे पूरी लेफ्ट हैंड साइड लिख दे पहले ए इनटू बी माइनस सी तो पहले लिखें ए फिर ब्रैकेट बी बी लिखें फिर माइनस और फिर लिखिए आप सी तो पहले आपने इसको दोनों को माइनस करना है ठीक है वन माइनस टू टू माइनस वन माइनस थ्री माइनस अब ये देखिए माइनस थ्री माइनस वन माइनस फाइव एंड माइनस थ्री अब इन दोनों को आप क्या कर लें मल्टीप्लाई कर लें ठीक है माइनस वन को माइनस वन से करें तो प्लस थ्री को माइनस ट्वेल्व के साथ फोर के साथ माइनस ट्वेल्व इसी तरह अब ये आएगा माइनस वन एंड माइनस ट्वेंटी फोर टू इंटू माइनस वन तो माइनस वन प्लस जीरो टू प्लस जीरो यह जगह माइनस इलेवन माइनस ट्वेंटी फाइव माइनस जीरो एंड टू माइनस टू एंड टू ये आपके पास लेफ्ट हैंड साइड का अब आ जाए राइट हैंड साइड की तरफ पहले ए बी को हल कर लें फिर आप ए सी को और दोनों को बाद में क्या कर लें माइनस कर लें ए बी मल्टीप्लाई करें आप माइनस वन को इससे मल्टीप्लाई करें माइनस वन माइनस नाइन माइनस टू माइनस फिफ्टी टू प्लस जीरो फोर प्लस जीरो तो आपके पास आंसर आ गया माइनस टेन माइनस सेवनटीन टू एंड फोर अब उसने क्या है एसी को मल्टीप्लाई करें minus 1
example, things are minus 2, plus 3, minus 1, plus 9, 4 plus 0, 2 plus 0. क्या आ गया 1, 8, 4 and 2. अब उसने कहा दोनों को माइनस कर दें तो ये है आपके पास एक्चुअली लेफ्ट राइट हैंड साइड. पहले आप ए बी ये वाली पहले लिखें जो आपका आंसर आया ये और फिर ये लिख के दोनों क्या कर दें माइनस. माइनस 10 और माइनस 1 माइनस 11 माइनस 17 और माइनस 8 माइनस 25 4 माइनस 2 माइनस 4 माइनस 2 4 माइनस 2 तो आंसर क्या आ जाएगा 2. अभी देखिए लेफ्ट एंड राइट दोनों इक्वल आ गए. अब आप देख सकते हैं हेंस प्रूव दैट अब देखिए बकायदा a into b minus c is equal to a b minus a c. तो ऐसे ही आपके पास पांच सौ प्रश्न हैं सारे का सारा ठीक है. उसमें ये सारी चीजें देखिए हमने सबसे पहले क्या लेफ्ट हैंड साइड पर ऐसे सॉल्व किए हैं फिर राइट हैंड साइड का अगर कटा करते तो स्वाद लंबा हो जाता था मतलब पेज इतना लंबा नहीं होता. हमने पहले ए बी को हल किया फिर ए सी को बाद में हमने इन दोनों को माइनस करके आंसर ले लिया. अब ये इसमें दूसरा क्वेश्चन हम करने जा रहे हैं पहला क्वेश्चन नहीं दूसरा करने जा रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड होगी जो दो दी हुई है उसके काटने की देखिए अंदर आप पहले इन दोनों का प्रोडक्ट ले लें बी लिखे आप फिर सी. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करें माइनस टू प्लस सिक्स सिक्स माइनस एटीन दोनों को मल्टीप्लाई करें प्लस सिक्स माइनस फिफ्टीन माइनस एटीन एंड प्लस 45. तो यहां पर देखें फोर माइनस 12 माइनस 9 तो इन दोनों का आप डिफरेंस ले लें आसान. तो आप इन दोनों का डिफरेंस ले फिर तो आपके पास आंसर क्या आएगा 27. अब उसने क्या है इसका लेयर ट्रांसपोज तो ये होगी लेफ्ट हैंड साइड बी सी का ट्रांसपोज ये तो थी सिंपल बी सी. तो आप पहली रो को पहला कॉलम बना दें दूसरी रो को दूसरा कॉलम. अब आ जाए राइट हैंड साइड में पहले सिंगल मास राइट हैंड साइड ये लिखा है सी ट्रांसपोज इनटू बी ट्रांसपोज. तो सी लिख दें आप दोनों के ट्रांसपोज लेके पहले कर रहे हैं या इसके अंदर ट्रांसपोज ले रहे हैं कोई इशू नहीं है. ट्रांसपोज एंड ट्रांसपोज सी के लिखे माइनस टू सिक्स थ्री एंड माइनस नाइन बी के लिखे वन टू माइनस थ्री एंड माइनस फाइव. अब इसका पहले ट्रांसपोज ले लें ये रो को कॉलम इसी तरह दूसरी रो को दूसरा कॉलम इसका भी ट्रांसपोज आप पहले लेंगे
अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, माइनस टू प्लस सिक्स, सिक्स माइनस फिफ्टीन, सिक्स माइनस एटीन, माइनस एटीन प्लस 45, तो ये आ गया 4 माइनस 9 माइनस 12 एंड 27। देखिए लेफ्ट एंड राइट साइड दोनों आपस में इक्वल है, हम लास्ट में लिख देंगे एंड प्रूव दैट लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड, और फिर अगले स्टेप पे ये हम लिखते हैं। तो ये मल्टीप्लीकेशन का जो था हमारा यहाँ तक सिर्फ मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करना, वो हमने यहाँ पर उसको डिस्कस किया। अब हम इसमें एक नई टर्म जो है ना वो स्टडी करने जा रहे हैं, जिसको हम कहते हैं डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स। तो डिटरमिनेंट ऑफ अ मैट्रिक्स काल का वक्ता, तो अब देखिए हमारे पास ये हमने एक मैट्रिक्स लिया, तो डिटरमिनेंट क्या होता है अगर देते हैं उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं डेट ऑफ ए, उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब यहां पर देखें कि डेट फॉर डिटरमिनेंट, तो ए फॉर मैट्रिक्स, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं डेट किसका इसका, उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जो लिखा हुआ है उसकी हम ब्रैकेट को खत्म करके हम स्ट्रेट लाइन यूज कर रहे हैं। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तो हम सॉल्व जब करेंगे तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, दरमियान में क्या होगा हमेशा माइनस। तो ये हमारा फॉर्मूला बनेगा 2 × 6 माइनस 5 × 3, तो ये अब आएगा 12 माइनस 15 इज इक्वल टू माइनस 3। तो डिटरमिनेंट को जब भी हम काम करेंगे, जब भी इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे, ये जो डायग्राम बनी वैल्यू है दोनों को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, फिर फॉर्मूले का हम माइनस यूज करेंगे और फिर हम दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, और इस तरह से ये हमारा जो है ना सॉल्व हो जाएगा, डिटरमिनेंट की वैल्यू आ जाएगा हमेशा। अब यहां पे देखिए डिटरमिनेंट की वैल्यू हम निकाल रहे हैं, तो हमारे पास अगर डिटरमिनेंट की वैल्यू 0 आ जाए, ऐसे मैट्रिक्स को सिंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। इसको तो कहते हैं नादर काल। अगर ये 0 के इक्वल ना हो, ये होगा नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। तो हमारे पास अब देखिए दो और मैट्रिक्स की टाइप्स आ गई हैं, ऐसा मैट्रिक्स जिसका डिटरमिनेंट 0 आ जाए, डिटरमिनेंट की वैल्यू 0 आ जाए, दैट इज नोन एज सिंगुलर मैट्रिक्स और नादर कलर, और जिसका डिटरमिनेंट 0 ना आए उसको हम कहते हैं नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स या वेयर नादर कलर। अब यहां देखें मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स जब हम निकालते हैं ना, मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स, तो हमें ऐसी टर्मिनोलॉजी की वहां पर जरूरत पड़ती है, तो वो अब फिर फॉर सिर्फ और सिर्फ डेट डिटरमिनेंट के बारे में देखना चाह रहे थे कि डिटरमिनेंट किसे कहते हैं। तो आज का लेक्चर खत्म हुआ, अल्लाह हाफिज़।